ભાજપના શાસનમાં સુરતને નજર લાગી ગઈ છે કાયદો વ્યવસ્થા મુદ્દે ગોપાલ ઇટાલિયાનો આકરો પ્રહાર આમ આદમી પાર્ટીના નેતા ગોપાલ ઇટાલિયાએ સુરત શહેરની વર્તમાન કાયદો કાયદોને વ્યવસ્થાની સ્થિતિને લઈ સત્તાધારી પક્ષ ભાજપ પર આકરા પ્રહારો કર્યા છે સોશિયલ મીડિયા પર પોતાની વ્યથા ઠાલવતા ઇટાલિયાએ જણાવ્યું હતું કે એક સમય શાંત અને સુરક્ષિત ગણાતા સુરત શહેરને આજે ભાજપના ભ્રષ્ટ શાસનની નજર લાગી ગઈ છે તેમણે સુરતમાં વધી રહેલા ગુનાખોરીના ગ્રાફ અંગે ગંભીર ચિંતા વ્યક્ત કરી છે ઇટાલિયાએ દૈનિક ધોરણે બનતી ઘટનાઓનો ઉલ્લેખ કરતા કહ્યું કે સવારે ઉઠી સમાચાર વાંચો એટલે માત્ર ચોરી લૂંટફાટ મર્ડર અને ડ્રગ્સના વિચારના જ સમાચાર જોવા મળે છે તેમણે આક્ષેપ કર્યો હતો કે પોલીસ અને વહીવટી તંત્ર પર શાસક પક્ષની પકડ ઢીલી પડી છે અથવા તો ભ્રષ્ટાચારને કારણે ગુનેગારો બેફામ બન્યા છે તેમણે સુરતની જનતાને પ્રશ્ન કર્યો હતો કે ડાયમંડ સિટી અને સિલ્ક સિટી તરીકે ઓળખાતા સુરતની હાલત માટે જવાબદાર કોણ છે નોંધનીય છે કે છેલ્લા કેટલાક સમયથી સુરતના વિવિધ વિસ્તારોમાં અસામાજિક તત્વોનો ત્રાસ અને ડ્રગ્સ નેટવર્ક પકડવાની ઘટનાઓ વધી છે વિપક્ષી નેતાઓ આ મુદ્દે

अपना परिवार का गुजारा करने के लिए व्यापार करने के लिए रोजगार करने के लिए चैन और शांति से जीने के लिए गुजरात जाना जाता था सूरत में राजस्थान से उत्तर प्रदेश से बिहार से हम सब लोग सौराष्ट्र से चल के इधर आए क्योंकि यह एक ऐसा शहर था जो सबको पालता था यह शहर सबको सुरक्षा देता था यह शहर प्यार बांटता था इस शहर में सबका पेट भरता था काफी सालों तक ये सब माहौल चला इस शहर ने सबको आगे बढ़ने का मौका दिया सबको रहने का आगे बढ़ने का मौका दिया फिर हम सब लोगों ने मिलके बीजेपी को जिताया उसमें मैं भी शामिल था हम सब लोग बार बार हर बार बीजेपी को वोट देते रहे और आज क्या हालत है इस शहर की कि ना पेट पल रहा है ना बच्चे पल रहे हैं हर तरफ गुंडे ही गुंडे पल रहे हैं जहां देखो गुंडे पल रहे बुटले घर पल रहे अनाज माफिया पल रहे लफंगे पल रहे एक जमाने में सबका घर पल रहा था सब आगे बढ़ रहे थे आज क्या हो गया इस शहर को क्या हो गया इस सरकार को क्या हो गया राजनीति को हम सबको एक बार सोचना पड़ेगा अपनी आत्मा को जगाना पड़ेगा खुद को पूछना पड़ेगा कि क्या हो गया इस सूरत को सूरत को किसी बीजेपी वालों की नजर लग गई है कि इस शहर में आप देखो अखबार खोलोगे मर्डर ही मर्डर के समाचार आ रहे सुबह अखबार खोलो गोडादरा में मर्डर हो गया लिंबायत में खून हो गया उधना में चोरी हो गई यहां पे ये हो गया वहां पे वो हो गया पूरा समाज डर के जीता है व्यापारी डर रहा है गरीब लोग डर रहे आम आदमी डर रहा है कि मैं अगर कुछ बोलूंगा कल को मेरे साथ कुछ हो जाएगा जाए तो कहां जाए सुनवाई कहां हो रही है हमारी हम सब लोग सरकार तो इसलिए न बनाते हैं कि जिसको वोट देंगे वो हमारी बात सुनेगा इसीलिए तो सब लोग वोट दे रहे नेता चुन रहे निगम में पार्षद चुन रहे विधायक चुन रहे सांसद चुन रहे सरकारें बन रही है मंत्री मेयर सब बन रहा है वो क्यों बन रहे क्योंकि हमारी सुनवाई हो इस उम्मीद से हम बटन दबाते हैं इस उम्मीद से किसी को नेता बनाते हैं लेकिन हालात क्या है कि आम जनता अगर बोलना चाहे आम जनता अगर कुछ कहना चाहे आम जनता अपने पीड़ा को बताना चाहे इस सरकार में सुनने वाला कोई नहीं है सारे नेता दबाने वाले और डराने वाले बचे हैं